તો ખેડૂતો અને સરકાર માટે મહત્વના સમાચાર સામે આવી રહ્યા છે કે બે દિવસ બાદ રાજ્યમાંથી વરસાદી માહોલમાંથી મળશે રાહત સમગ્ર રાજ્યમાં સામાન્ય વરસાદની આગાહી આવતીકાલે કેટલાક જિલ્લાઓમાં હળવા વરસાદની શક્યતાઓ અહીંયા જોવા મળી રહી છે સૌરાષ્ટ્ર કચ્છમાં આજે ઠંડ સ્ટ્રોમની આગાહી કરવામાં આવી છે આગામી ચોવીસ કલાકમાં ભારે પવન ફૂંકાવાની પણ શક્યતાઓ છે માછીમારો માટે સારા સમાચાર છે કે આગામી પાંચ દિવસ સુધી કોઈ ચેતવણી નથી દરિયા કિનારે ત્રણ નંબરનું સિગ્નલ લગાવાયું હતું ઓક્ટોબર માસમાં સામાન્ય રીતે મહત્તમ ઓગણીસ થી એકવીસ એમ એમ વરસાદ નોંધાતો હોય છે ત્યારે આ વર્ષે ઓક્ટોબરમાં ચોરાણું એમ એમ વરસાદ પડ્યો છે ત્યારે કહી શકાય કે સૌથી વધારે અહીંયા માછીમારો માટે સારા સમાચાર છે કે આગામી પાંચ દિવસ સુધી કોઈ ચેતવણી નથી તેમના માટે દરિયા કિનારે ત્રણ નંબરનું જે સિગ્નલ લગાવાયું હતું તેનું હટાવી દેવામાં આવ્યું છે અને રાજ્યમાં આ વર્ષે છેલ્લા ચાર વર્ષના રેકોર્ડમાં સૌથી વધુ વરસાદનો માર જોવા મળ્યો મળ્યો છે ઓક્ટોબર બે હજાર પચીસમાં સામાન્ય કરતાં ત્રણસો ઓગણચાલીસ ટકા વધુ વરસાદ આ વખતે નોંધાયો છે અને Uh, हवे आगामी दिवस बाद राज्य में वर्षादी माहौल हवे ने राहत मिले हाँ आज का जो फोरकास्ट है थर्ड नवंबर से लेकर ट्वेंटी नाइन्थ नवम्बर तक तो, इसमें हल्का से मध्यम बरसात का संभावना रहेगा आज के लिए पूरा गुजरात राज्यों में और जो जो यूनियन टेरिटरी दीवी दादरा नगर हवरेली के लिए दिया गया है और कल के लिए आइसोलेटेड प्लेसेस में मेनली सौराष्ट्र कच्छ की जो दक्षिण दक्षिणी भाग है गुजरात की जो दक्षिणी जिला है और जो नॉर्थ गु, नॉर्थन नॉर्थर्न गुजरात की जो जिला है इसमें बारिश होने का संभावना रहेगा उसके आगे ड्राई का पूर्वानुमान दिया गया है पाँच से लेकर नौ नवंबर तक और आज के लिए हम थंडस्ट्रम वार्निंग दे रहा है मेनली जो एरिया है वो सौराष्ट्र कच्छ का पूरा सारे जिला के लिए दिया गया है बंजफीड रहेगा थर्टी टू तो फोर्टी किलोमीटर प्रति घंटा के साथ और आपका जो गुजरात रीजन में वो उत्तर गुजरात की जो ज़िला है और एडजोइनिंग जो, जो दक्षिण गुजरात की ज़िला है इसके लिए दिया गया है वार्निंग अगले चौबीस घंटा के लिए और आज भी जो पोर्ट वार्निंग है जो सिग्नल एल सी थ्री था वो आज नीचे कर दिया गया है बन भाई के लिए कोई वार्निंग नहीं है अगले पाँच दिन के लिए कोस्टल के लिए आज का जो स्थिति है इसमें पवन का दिशा है उत्तर पश्चिम दिशा से पश्चिम दिशा का पवन का दिशा रहेगा और स्पीड रहेगा पंद्रह से बीस मिनट दो दो क्षेत्रों में ही उत्तर और दक्षिण गुजरात के जो दो तो क्षेत्र तो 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 है इसके लिए और अहमदाबाद के लिए जो पूर्वानुमान है इसमें लाइट टू मॉडरेट रेनफॉल ठंडा सौर के साथ और जो उच्चतम तापमान रहेगा इसमें थर्टी थ्री डिग्री सेंटीग्रेड और न्यूनतम है पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास रहने का पूर्वानुमान दिया गया है जो न्यूनतम तापमान है राज्यों में अभी एन कोई बड़ा बदलाव अगले चौबीस घंटे के लिए नहीं रहेगा लेकिन उसके आगे ग्रेजुअल फॉल वाई टू टू थ्री डिग्री सेंटीग्रेड अच्छा सिस्टम की बात करें तो अभी हाँ जो सिस्टम है एक अपर या साइक्लोनिक सर्कुलेशन अभी उत्तर पूर्व अरब सागर एडजॉइनिंग एरिया में प्रसिस्ट कर रहा है एक्सटेंडेड अप टू वन पॉइंट फाइव किलोमीटर अब लेवल और बारिश का जो स्थिति है गुजरात स्टेट में अभी नाइन्टी फोर एम एम बारिश हो गया है इस सीजन में अक्टूबर फर्स्ट अक्टूबर से लेकर अभी तक जो सामान्य स्थिति रहना चाहिए ट्वेंटी वन पॉइंट फोर एम एम जो टू थ्री थर्टी नाइन थ्री थर्टी नाइन पॉजिटिव डिपार्टर परसेंटेज डिपार्चर अच्छा कितने दिन बारिश रहेगी अभी अभी दो, दो दिन के लिए हम दे रहे हैं फिर आगे ट्राई हो